दोस्तों किसी भी प्रकार का देखिए कागज का इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है, कैसे काम हो करता है दोस्तों, देखिएगा स्टील के पाइप में या स्टील का कोई भी चीज हो दोस्तों, उस पर इतना चिकनाहट होती है दोस्तों कि किसी भी प्रकार का होल्ड नहीं किया जा सकता। लेकिन एक कागज का देखिए टेप आता है, मार्केट में अवेलेबल है, आप ले सकते हैं। उसकी मदद से दोस्तों देखिए कितना गजब का यहाँ पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। आसानी से होल्ड कर सकते हैं दोस्तों, चाहे वो साकर हो गाड़ी का या कोई भी चीज हो, कितना भी चिकना हो, लेकिन आसानी से आप काम कर सकते हैं। पसंद आया तो लाइक करिएगा दोस्त।